आइए आज आपको दिखाते हैं कि यदि जानवरों को उनकी मन पसंदीदा जगह मिले तो वह कैसे मौज मस्ती करते हैं। मौज मस्ती करना केवल हम इंसानों का हक नहीं है, जानवरों को भी मौज मस्ती करना उतनी ही पसंद है। लेकिन हम इंसानों ने उनके मौज मस्ती की जगहों को अपने कंट्रोल में लेने के चक्कर में ख़त्म कर दिया है। वन्य जीवों के रहवासी स्थल का संरक्षण करें और उन्हें भी प्रकृति में बराबर का हिस्सा दें, तभी ये प्रकृति संतुलित रह पाएगी। देखिए आप इस सुबह सुबह लोमड़ी के बच्चे के खेलते हुए का नज़ारा आपकी आंखों को सुकून और मन को खुशी देगा।